वेलकम टू अमेज़ॉन रैंडम फाइंड्स। और आज मैं ट्राई आउट करने वाली हूँ फ़िलिप्स का हेयर स्ट्रेटनर ब्रश। वैसे सच्ची बताऊँ तो रैंडम बिल्कुल भी नहीं है, बिकॉज इसके पीछे मैं बहुत दिनों से पड़ी हुई थी और ये आपको मिलेगा 2 स्पीड पॉइंट के साथ। तो चलो अब बालों पे भी ट्राई आउट कर लेते हैं। अगर प्राइस की बात करूँ तो दिस कॉस्ट मी फॉर ₹2700। बाकी सेल में प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है, तो जब ये चीज़ें सेल चल रही हो ना, गो एंड ग्रैब दिस। अभी के लिए एक छोटा सा सेक्शन लिया है और 1 या 2 बार रन करोगे बहुत ही सही तरीके से स्ट्रेट हो जाता है, कोई मेहनत नहीं लगती है। और जैसे जैसे मैं आगे बढ़ती गई मैंने उतना ज़्यादा थिक सेक्शन लेना स्टार्ट कर दिया, बट इसने मुझे एक बार भी डिसअपॉइंट नहीं किया। और जब से मैंने परचेज़ किया ना, बिलीव मी, मैंने अपना हेयर स्ट्रेटनर यूज़ करना बंद कर दिया, बिकॉज ये बहुत ही कम टाइम में रिजल्ट देता है।